हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास यहाँ पर टाटा हैरियर आई हुई है ब्लैक एडिशन और इसके अंदर जो है पूरा अभी काम करने वाले हैं डैम्पिंग का। तो यहाँ पे अभी हमने डैम्पिंग के लिए जो इसके गेट के पर्दे होते हैं ये पूरा हम निकाल रहे हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं पूरे डैम्पिंग के लिए सारे पर्दे खोलने पड़ते हैं। तो ये पूरे पर्दे अभी पहले खोलेंगे टाटा हैरियर के और इसके अंदर जो है हम करने वाले हैं पूरी डैम्पिंग। इसमें आप देख सकते हैं टॉप एडिशन है, इसमें आपको JBL के जो है साउंड सेटअप पूरा मिलता है इसके अंदर, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इस गाड़ी के अंदर पूरी डैम्पिंग हम करने वाले हैं CTK की शीट की। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते रहिएगा, पूरा कंटिन्यू रखिएगा वीडियो को और देखते रहिए। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हमने पूरी रोलिंग अब इसका स्टार्ट किया है। इसके ऊपर रोलर चलाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि आप ये जो कॉर्नर देख रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं ये गैप जो रहता है इसको पूरा जो है पैक करना पड़ता है हमको और उसके लिए जो है रोलर्स यूज़ होते हैं हमारे। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं ये रोलर्स यूज़ करते हैं हम उसके लिए, ताकि डैम्पिंग जो है एक बार बहुत अच्छे से लग जाती है तो वो काफ़ी अच्छा उसको आपको साउंड इफेक्ट देती है। रोड नॉइज़ भी काफ़ी कम हो जाती है इससे। और वैसे भी हैरियर है, हैरियर का डोर वैसे ही बहुत भारी होता है। तो इसमें डैम्पिंग करने के बाद आपको जो रोड नॉइज़ है वो बहुत ही कम आएगी और साउंड आउटपुट भी बॉस का बहुत बढ़ने वाला है अभी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, देख भैया यहाँ पे भी डैम्पिंग कर रहे हैं। तीनों गेट अभी बचे हुए हैं, आगे वाले गेट पे अभी करके हम लोग पूरा रोलर का जो काम होता है वो कर रहे हैं। तो पीछे का भी होने देते हैं, कंटिन्यू हम आपको इसका दिखाएंगे पूरा और साउंड आउटपुट भी सुनाने वाले हैं इसका। तो हमारी हैरियर में पूरी डैम्पिंग कंप्लीट हो चुकी है और अब जो है इनके पूरे डोर्स हम कंप्लीट करके पैक कर रहे हैं। इसके बाद हम आपको इसका साउंड आउटपुट सुनाने वाले हैं, किस तरीके से इसका साउंड आउटपुट इंक्रीज़ हुआ है अभी। तो पूरा पैक होने देते हैं और इसके साउंड आउटपुट का वेट करिएगा, आपको साउंड आउटपुट अभी इस बार सुनाएंगे। यहाँ पे पूरी डैम्पिंग कंप्लीट हो चुकी है, गेट्स के डोर वगैरह पूरे पैक हो चुके हैं, जैसे खोला था पूरा उस तरीके से पूरा हमने पूरा जो है पैक कर दिया है। अब आती है साउंड आउटपुट की, तो आइए एक NCS सॉन्ग सुनते हैं और आपको आउटपुट सुनाते हैं इसका। ये था कुछ इस गाड़ी का इंस्टॉलेशन। इसका साउंड आउटपुट बताइएगा कैसा लगा आपको ये वीडियो। अगर लगा होगा अच्छा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। थैंक यू।